सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग अपने पीसी के अंदर फ्री फायर खेलने वाले हैं। चलिए फ्री फायर में। सो गाइस, ये इस पीसी को मैंने 12 दिन पहले ही परचेज़ किया है। और गाइस देखते हैं इसमें मूवमेंट कैसा होता है। और ये जो मेरा आईडी है, दूसरा आईडी है, पहला आईडी में सस्पेंड हो गया, तो गाइस वो भी 30 दिन के अंदर खुल जाएगा। चलिए लॉन वाला मैच स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अभी तो मेरे को खेलने इतना अच्छा नहीं आता, फिर भी मैं हेडशॉट मार लेता हूँ। देखते हैं। ये रहा बंदा। ये हम लोग से अच्छा चलता है मेरे हिसाब से, पर आप लोगों के लिए मैं इसे हराऊंगा। जी ऐसा देखते हो कौन सा गन लेता है। ले ले भाई कोई गन जल्दी, इसे मैं 2 सेकंड को मिले। तो गाइस उससे दिया है स्नाइपर के लिए मैंने पीछे दिक्कत आता है। फिर भी मैं देखता हूँ कैसे लाता हूँ उसको। ऐसे तो ऊपर चलेगा। हेडशॉट मारूंगा मैं, पक्का मारूंगा। मेरा सोचने से अच्छा लगता है। गाइस मूवमेंट दिखाई दे, पूरा मूवमेंट दिखाई दे। सीट अप ग्लोबल इसको मार के सब कुछ लगा दूंगा यार। मारूंगा इसको हेडशॉट। मारा नहीं, दोनों टाइम हेडशॉट ऐसे बोलते हैं। जब मैं मूवमेंट दिखाता तभी तक पिटता हूँ मैं। क्या कहते हैं डांस इसको मार दिया है। तो गाइस रिमोट क्या कहते हैं, मारा जो है कूटूंगा बहुत थोड़ी देर। मैं बहुत टाइम वेस्ट करेंगे। मेरा है कौन सा वीडियो आती रहेगी, तो प्लीज